हेलो गाइस, आपका स्वागत है एक नई वीडियो में। गाइस आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं गाइस। और गाइस मेरे पास है रेडमी का फ़ोन है, सो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपके फ़ोन में अगर साउंड प्रॉब्लम है तो एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट कर लीजिए। अगर नहीं होता है तभी भी तो आप इस पे जाएँ। पहले तो आप ये चेक करना है कि फ़्लाइट मोड ऑन तो नहीं, क्योंकि इस ऑन करने से साउंड भी नहीं आता है। सो यहाँ पर इसे भी ऑफ़ करके रखना। और साथ ही साथ यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग पर जाना। और उसके बाद आपको यहाँ पर मतलब सेटिंग ऐप पर जाने के बाद इस पे जाना। फिर यहाँ पे आप रिंग देखना कि फुल है या नहीं, और यहाँ पे जो रिंगटोन है वो सेट है या नहीं, नॉन पे सेट नहीं है होना चाहिए, तो वो भी देख लेना। और एक होता है इसमें साइलेंट मोड, ये तीनों मोड जो देख रहे हैं, साइलेंट मोड, एक ये वाला भी और ये डू नॉट डिस्टर्ब, ये तीनों ऑफ होना चाहिए। सो यहाँ पे अगर इस तरीके से ऑन तो इसे ऑफ़ कर लेना। यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब इसे भी ऑफ़ करके रखना। इसे ऑन करने से ये होता है कि कोई कॉल आएगा भी या फिर रिंग बजेगा, कोई भी साउंड आएगा तो वो नहीं सुनाई देगा आपको। कॉल तो आएगा पर साउंड नहीं सुनाई देगा, तो इन बातों का ध्यान देना। बस इन्हीं को ऑफ़ करके रखना होगा, साउंड प्रॉब्लम अपने आप फिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो। यहाँ पे इस वाइब्रेट फॉर कॉल्स इसे ऑन करके रखना, बाकी ये सब ऑफ़ करके रखना। सो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं गाइज़। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना गाइज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।